साथियों, आपका स्वागत है। आज हम एक ऐसी जड़ी बूटी के पौधे के पास हैं जिसका आयुर्वेद में बहुत दिनों से शुरुआती दौर से ही जो है जिसका जिक्र है और जिसका बहुत ही अधिक प्रयोग है। साथियों, हम आज बासा के पौधे के पास मौजूद हैं और जिसको वनस्पतिक वैज्ञानिक नाम के रूप में एडोथेडा बसाका के रूप में जाना जाता है। सामान्यतः इसे बासा और बसाका के रूप में जाना जाता है और हमारे क्षेत्र में ये अडूसा के नाम से जाना जाता है। आइए हम इसके पौधे को दिखाते हैं। ये इसका पत्ता, ये देखिए, इसका पत्ता ऐसे होता है और इसका फूल इस तरह से, ये फूल होता है, ये फूल, और इसकी डंठल इस तरह से होती है। आप लोग पूरी तरीके से पहचान लीजिए इसको। इसके पत्ते को देखिए, पत्ते देख लीजिए, ये फूल है और जो है ये इस तरह से तना होता है और ऊंचाई लगभग हमारी ऊंचाई के बराबर ये होता है। सामान्यतः इसके पौधे इतने छोटे होते हैं। अब हम इसके औषधीय प्रयोग के बारे में बताते हैं कि जिसका आयुर्वेद में बहुत ही महात्मा है। मुख्य रूप से यह श्वसन तंत्र की बीमारियों के बारे में प्रयोग किया जाता है। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट सिस्टम में, आरटीआई में, रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा होता है। श्वास में, काश में, इस तरह की प्रतिस्याय में ये आयुर्वेदिक शब्द है। तो इसका जो मुख्य रोल है, यह आपके फेफड़े में जाकर वहाँ चिपके हुए फॉरेन पार्टिकल को, चिपके हुए कफ को, और जो कफ एकदम सूख जाता है उसको धीरे धीरे पिघला के एज एक्सपेक्टोरेंट आपके शरीर से बाहर करता है। मुख्य तो यह आपकी खांसी में, आपके कफ में, आपके जुखाम में बहुत दिनों से आयुर्वेदिक विशेषज्ञों के द्वारा भी और सामान्य रूप में गांव घर में भी घरेलू औषधि के रूप में लगातार लोग प्रयुक्त करते रहे हैं। अब ये विलुप्त हो रहा है। हमारा आपका, सभी सनातन धर्मियों का, सभी आयुर्वेद विशेषज्ञों का और सभी जो हर्बल ट्रीटमेंट को पसंद करते हैं उनको इसे बचाने की ज़रूरत है। तो हमने बताया मुख्य रूप से तो ये श्वसन तंत्र की बीमारियों में प्रयोग किया जाता है, जिसमें खांसी है, कफ है, जुखाम है, यहाँ तक कि आपका टीबी है। इसी के साथ यह जड़ी बूटी आपके ब्लीडिंग में, मुख्यतः नीजल ब्लीडिंग में और पाइल्स की ब्लीडिंग में काम करता है, क्योंकि इसकी प्रकृति शीत प्रकृति होती है। जहाँ जाता है तहाँ जो है ये शीतलता पैदा करता है। तो नेजल ब्लीडिंग में इसका प्रयोग होता है। यह विस्फारक होता है, तो हृदय रोग में भी इसका प्रयोग होता है। तो श्वसन तंत्र हो गया, हृदय रोग हो गया, पाइल्स हो गया, ब्लीडिंग हो गई, खून जो निकलता है, तो इस तरह से इन बीमारियों में इसका प्रयोग होता है। और यह आपके किडनी को भी सुधारने का कार्य करता है। अब यहाँ तक कि माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस जो बैक्टीरिया होता है, जो जिसे हम आयुर्वेद में राजयक्ष्मा के नाम से जानते हैं, उस बीमारी में भी शरीर से विषाक्त तत्वों को बाहर निकालकर यह आपके फेफड़े को स्वस्थ और मजबूत बनाने का काम करता है। टॉक्सिफिकेशन हो या जो है आपकी इम्यूनिटी हो, यह माना जाता है कि श्वसन तंत्र की बीमारियों में आपको के शरीर को, आपके लंग को ये डिटॉक्सिफाई करता है। उसी के साथ यह जो है आपके लंग को मजबूत करता है, जो एलोबिलाई होते हैं उनको मजबूत करता है। और फेफड़े में जहाँ भी सूजन उपलब्ध है, जो सूजन मौजूद है, उस सूजन को दूर करने का काम करता है। और इसी के साथ शरीर में कहीं भी अगर एडिमा होता है, तो सूजन होता है शरीर में,
तो उस सूजन को भी ये दूर करता है। तो हमारे आयुर्वेद में कम से कम 20 से ज़्यादा जो आयुर्वेद की औषधियाँ हैं, उनमें कम से कम 20 से ज़्यादा प्रोडक्ट का यह वसा मुख्य इंग्रेडिएंट होता है, मुख्य घटक होता है। तो आज घरेलू औषधियों के रूप में, आयुर्वेदिक औषधियों के रूप में हमको इसको आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। तो इससे हम तमाम खर्चे और तमाम परेशानियों से बच सकते हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। अब हम इसके प्रयोग करने के तरीके के बारे में आपको बताते हैं। जैसा कि पहले के भी हमने तमाम बार बताया है कि कोई भी आयुर्वेदिक क्वाथ बनाने के लिए आप 2 गिलास पानी लीजिए और जब वो पानी आधा गिलास बच जाए धीमी आंच पर पकाने के बाद, तो उसको आप सुबह और शाम आधी आधी मात्रा में ले सकते हैं। मुख्यतः ये मान के आपके चलिए कि जितने भी जल में आप औषधि लेते हैं, वो मात्रा जब आपकी चौथाई बच जाए तो उसका प्रयोग आधा सुबह आधा शाम करते हैं। स्वरस के अब जो इस तरह की स्वस्थ पत्तियां हैं, एकदम पीली ना हो, एकदम जैसे थोड़ी सी कटी फटी है, इस तरह की जो स्वस्थ पत्तियां होती हैं, इन पत्तियों में एक बार की औषधि बनाने के लिए आप इस तरह के जितना इसमें पत्तियां हैं, इसी तरह के 2 पार्ट इतनी पत्तियों का प्रयोग आप जो है एक बार के क्वाथ के लिए करेंगे और इसको 2 पार्ट में रखेंगे और सुबह और शाम इसका सेवन करेंगे। इसका सेवन आप खाली पेट भी कर सकते हैं, भोजन के बाद भी कर सकते हैं। एक समस्या आती है कि तमाम लोगों को नाक से ब्लीडिंग होने लगती है, तो इसका स्वरस का भी प्रयोग, एक चीज़ तमाम औषधियाँ होती हैं जिनके पंचांग का प्रयोग किया जाता है। पंचांग में जड़, तना, फूल, फल, पत्तियाँ होती हैं। तो इस बसाका का, अडूसा का मुख्य प्रयोग इसकी पत्तियों का होता है और जड़ों का भी प्रयोग हम बीमारियों में करते हैं। तो आप इनके फूलों का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन चूंकि फूल पर्याप्त समय मिलते नहीं हैं, इस समय चूंकि इसका फ्लावरिंग सीजन है, आपका मार्च अप्रैल का महीना चल रहा है, तो इसका फ्लावरिंग का सीजन है, तो इसका प्रयोग भी आप कर सकते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को सलाह दूंगा कि इसकी पत्तियों का ही सेवन आप औषधीय प्रयोग में करें क्वाथ के लिए। जो नाक से ब्लीडिंग होती है, पाइल्स की जो ब्लीडिंग होती है, तो पाइल्स की ब्लीडिंग के लिए तो इसके क्वाथ का आप प्रयोग करिए। और नक्सीर जो नाक से ब्लीडिंग होती है, उस ब्लीडिंग के लिए ऐसे स्वस्थ 5 पत्तों को लीजिए, उनको 5 इतने बड़े बड़े 5 पत्तों को लीजिए और उनको हल्का हल्का सा मसलिए और मसलने के बाद जो इसका स्वरस निकलता है, एक एक बूंद दोनों जो है नाक में डाल दीजिए। तो आप मान के चलिए कि निश्चित रूप से आपके ब्लीडिंग में आराम होगा। तो मित्रों, सांस से संबंधित, कफ से संबंधित या पूरे श्वसन तंत्र से संबंधित किसी भी तरह की परेशानी में आप इस बहुमूल्य औषधि का प्रयोग करेंगे तो निश्चित रूप से आपका शरीर स्वस्थ होगा, आपका फेफड़ा मजबूत होगा। इसी के साथ इस औषधि का प्रयोग आप पुराना बुखार उतारने में कर सकते हैं। जीर्ण ज्वर में भी इसका बहुत प्रयोग है। अगर आपको टीबी हुई है तो अन्य दवाओं के साथ इसको एक घटक के रूप में आप रखेंगे तो आपको आसानी सफलता मिलेगी। आपके शरीर में सूजन हो गया हो, आपके फेफड़े में सूजन हो गया हो, तो जो है इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। इसका प्रयोग निश्चित रूप से 1 सप्ताह 10 दिन तक, जब तक आपको परेशानी है तब तक इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। इसी के साथ मैं ज़रूर बार बार कहता हूं कि अगर आपको कोई बीमारी है तो आप चिकित्सीय सलाह के दौरान ही, चिकित्सीय सलाह के साथ ही जो है औषधियों का प्रयोग करें। लेकिन इसका सेवन निरापद है, कहीं से कोई समस्या नहीं है। आप अपनी फेफड़े से संबंधित, खांसी से संबंधित, जो है जुखाम से संबंधित समस्याओं में इसका प्रयोग कर सकते हैं। बहुत अच्छी औषधि है। इसके पत्तों का प्रयोग करिए और क्वाथ बना के प्रयोग करिए और
स्वरस के रूप में भी प्रयोग कर सकते हैं। इसी के साथ जो है बाज़ार में बासाओलेह नाम से तमाम दवाएं मौजूद हैं। बासा घृत है, महातिक्त घृत है। हमने बताया ना कि 20 से ज़्यादा महत्वपूर्ण औषधियों का ये प्रमुख घटक है। और तो आप लोग इसका प्रयोग करिए और जो है लाभ उठाइए, पैसे के खर्च से बचिए और आयुर्वेद के को आगे बढ़ाने के लिए, घरेलू औषधियों को आगे बढ़ाने के लिए आइए। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय आयुर्वेद।